बहुत समय देखिए बहुत समय माँ मैंने पचारती जे माँ को थंडा है बोले छुआ कौन थंडा हो देखो आज्ञा थंडाटा कमनली जो कमन कोल्ड बोली भावुचे यहाँ नॉर्मली भाइरालटा खाली माँ को नुहे आपण पूरा एंटायर घर परिवेश भितर जो मानक भी गोटे थंडा जदि है जदि छुआ बेबीटे कंटाक्ट रे आसूची टेम्परारी हो परमानेंट हो कि ऑलवेज कंटाक्ट रे आसूची तो चांसेस ऑफ थंडा हबार संभावना अच्छी कि किसी भी इन्फेक्शियस डिजीज स्प्रेड्स भाइरस स्प्रेड्स वेरी कमनली कहीं आप गोटे माँ छिंकी देलानी ये आपको पलैला माँ काशी देलानी पलैला कि बुढ़ी माँ बुढ़ा बापा बापा जी भी घर कौन परिवार वर्ग जदि भाइराल इन्फेक्शन हो बैक्टेरियल इन्फेक्शन हो जदि सफर करुँच आम बेबी को हबार चांसेस बहुत अधिका ता भितर जो टिपिकाल जो पचारती माँ को थंडा देह खराब हो येस माँ को जो थंडा है छुआ को देह खराब थंडा हबार चांसेस अधिका अच्छी ग्यारंटेड नहीं बट चांसेस अधिका अच्छी एगेन डिपेंड करे छुआर इम्यूनिटी पावर केते अच्छी आप परिवार सहित जहाँ सहित अच्छा इम्यूनिटी पावर केते अच्छी सी उपर डिपेंड कर जहाँ भी हो छुआ मान आप घरे किसी भाइराल इन्फेक्शन हो आइसोलेटेड करके रखिपारे बहुत भल।